प्यारे दोस्तों, मैं कबीर संजय हूं और आज मैं आप लोगों को एक कविता सुनाऊंगा और मुझे लगता है कि आप सभी लोगों ने कोई बहुत बड़ा सा पेड़ ज़रूर देखा होगा और जब आपने पेड़ देखा होगा तो उसकी बहुत मोटी सी उसका मोटा सा तना देखा होगा, उसमें उसकी मोटी मोटी डालें देखी होंगी और फिर उसमें बहुत ढेर सारे पत्ते देखे होंगे और उस पेड़ पे हो सकता है कि कोई गिलहरी भी आपको भागती हुई दिख गई हो और हो सकता है कि कोई पक्षी भी उसके ऊपर बैठा हो, कौवा बैठा हो और हो सकता है कि उस पे किसी पक्षी का घोंसला भी लगा हो। लेकिन उस पेड़ की एक दूसरी भी दुनिया है जो ज़मीन के नीचे है। ज़मीन के ऊपर जो दुनिया है वो हम देखते हैं लेकिन ज़मीन के नीचे जो दुनिया है वो आमतौर पर हम लोग नहीं देख पाते। तो मेरी ये कविता पेड़ की ये जो दो दुनिया है, एक वो दुनिया जो ज़मीन से ऊपर है जिसको हम सब लोग देख पाते हैं और एक जो दूसरी दुनिया है जो ज़मीन के नीचे है जिसको हम लोग नहीं देख पाते हैं, इसी दोनों दुनिया के ऊपर मेरी ये कविता है। मैं चाहूँगा कि आप लोग ध्यान से सुनिए और आप लोगों को अच्छा लगेगा, हो सकता है कि कुछ नई बातें सीखने को मिले। इस कविता का शीर्षक है ऊपर धड़ है नीचे जड़। पेड़ से आकर मन्नू बोली कहाँ गए हैं तेरे पैर। पेड़ से आकर मन्नू बोली कहाँ गए हैं तेरे पैर, हाथ तो तेरे हैं सैकड़ों, रहता कैसे चले बगैर। मन्नू से तब पेड़ है बोला, मन्नू से तब पेड़ है बोला, उसने जाकर राज ये खोला, खड़ा रहूं मैं सुबहों शाम, नहीं मुझे चलने का काम। मन्नू से तब पेड़ है बोला, उसने जाकर राज ये खोला, खड़ा रहूं मैं सुबहों शाम, नहीं मुझे चलने का काम। मैं जमीन के अंदर हूं, मैं जमीन के बाहर हूं, बाहर जितना अंदर हूं, अंदर जितना बाहर हूं, यानी जितना बाहर हूं उतना ही अंदर भी हूं। बाहर जितना अंदर हूं, अंदर जितना बाहर हूं, बाहर बाहर देखोगे तो जान नहीं कुछ पाओगे। बाहर बाहर देखोगे तो जान नहीं कुछ पाओगे, अंदर जितना जाओगे उतना ही तुम पाओगे। हूं मैं पेड़ खड़ा रहता हूं, अंदर जितना जाओगे उतना ही तुम पाओगे। किसी एक पेड़ से परिचित होने के लिए जरूरी है कि हम उसको उसके अंदर से भी देखें। ऊपर से जो चीज दिखाई पड़ती है उससे ज्यादा इम्पोर्टेंट उसके नीचे, जमीन के नीचे जो चीजें हैं वो किसी पेड़ के लिए ज्यादा इम्पोर्टेंट है। तो अंदर जितना जाओगे उतना ही तुम पाओगे। हूँ मैं पेड़ खड़ा रहता हूँ, अपनी जगह खड़ा रहता हूँ, मोटा सा तना है मेरा, ऐसे धड़ बना है मेरा। देखो मेरी ढेर सी डालें, उसमें लगते लाखों पत्ते, मेरी डालों पर है लगते फूल कभी खूब रंग बिरंगे, मेरी डालों पर है लगते फल कभी खटमिट्ठे। जितना दिखता हूँ मैं बाहर उतना ही मैं गायब हूँ, जितना दिखता हूँ मैं बाहर उतना ही मैं गायब हूँ, जमीन के अंदर खड़ा हूँ जितना, जमीन के अंदर गड़ा हूँ मैं उतना। सोचो आधे गड़े हो जमीन में, तुम्हारे पैर में काट गया कोई कीड़ा, तब होती है कैसी पीड़ा। सोचो आधे गड़े हो जमीन पे, तुम्हारे पैर में काट गया कोई कीड़ा, तब होती है कैसी पीड़ा। कोई चींटी काटे तुमको, केचुआ चढ़े कभी पंजों पर, चूहा कोई कुतरे नाखून, मारे पंजा लगे गुदगुदी। ऊपर धड़ है नीचे जड़, इन दोनों में नहीं कोई गड़बड़, जड़ की दुनिया और है, धड़ की दुनिया और। पत्तों से जब सांस भरे, जड़ भी सूंघे पड़े पड़े, पत्तों से जब मैं पीता पानी, पत्तों जड़ों से जब मैं पीता पानी, पत्तों पर भी छा जाए जवानी। जब पत्ते जो धूप लेते हैं तो वो उसका जो पूरे पेड़ पे उसका जो पोषण है वो पहुंचता है और जब जड़ जो है वो उसमें पानी ग्रहण करती है तो वो पत्ते एकदम हरे हो जाते हैं। हूँ मैं पेड़ खड़ा रहता हूँ, अपनी जगह अड़ा रहता हूँ, दो दुनिया है मेरे ऊपर, आओ देखो तुम छू छू कर। जमीन के अंदर अलग है दुनिया, जमीन के नीचे अलग है दुनिया, ऊपर की दुनिया है निराली, छाई रहती है हरियाली, देखो कितना पत्ता है मधुमक्खी का छत्ता है, देखो कितना पत्ता है मधुमक्खी का छत्ता है, तितली उड़ती रंग बिरंगी, कहाँ कहाँ के तिनके, चिड़िया लाई है बिनके।
इन तिनकों के जमघट से एक घोंसला बनता है, उसी घोंसले में दो बच्चे हरदम रहे वहीं उचकते। सीधी कोई रोड नहीं है, टहनी मेहरी ऊंची नीची, कहीं पर पतली कहीं पर मोटी, कहीं पर लंबी कहीं पर छोटी, उसी पर भागे गिल्लू खोटी। मेरी ही डालों पर भाई गिलहरी खेले छुपम छुपाई, मेरी ही डालों पर भाई गिलहरी खेले छुपम छुपाई, उसको कोई डर नहीं है, क्या पेड़ उसका घर नहीं है। इसी डाल पर चिपक कर दिन भर गिरगिर भाई भरते हामी, कभी पेड़ पर चढ़ती बिल्ली पत्तों में छुप जाती इल्ली। मेरे सिर पर चमके सूरज गर्मी से मैं जलता जाऊं, तब मैं अपना पांव बढ़ाऊं पानी तक उसको पहुंचाऊं, पानी में अपना पैर डालकर सिर तक मैं ठंडक पहुंचाऊं। अंदर होता घुप अंधेरा बाहर आता रोज सवेरा, अंदर होता घुप अंधेरा बाहर आता रोज सवेरा, अंदर भी एक दुनिया मेरी बस्ती मेरे आगे पीछे। लाइन बनाकर चींटी चलती चूहा चलता दौड़ मचाते, लाइन बनाकर चींटी चलती चूहा चलता दौड़ मचाते, रेंग रेंग कर सांप चलता केचुआ चलता सरक सरक कर, बिल खोद घुस आता गीदड़ नेवला आकर शोर मचाए। सुनकर पेड़ की ये कहानी मन्नू को फिर हुई हैरानी, रोज रोज की झिकझिक से तंग हुआ था खिचखिच से, ऐसा भी क्या जीवन है, ऊब गया अब ये मन है। अगर कहीं मैं पेड़ बन जाऊं ऊपर नीचे।